सपनों में बीते हुए सारे वो लम्हे। जब कोई आया था नजर बिछाया था दिल में समाया था, कैसे मैं बताऊं तुम्हें कैसा उसे पाया था। प्यार से चेहरे पे बिखरी जो जुल्फे तो ऐसा लगता था जैसे कोहरे के पीछे एक ओस में धुला हुआ फूल खिलाए। जैसे बादल में एक चांद छुपाए और झांक रहा है जैसे रात के पर्दे में एक सवेरा है। रोशन रोशन आंखों में सपनों का सागर, जिसमें प्रेम सितारों की चादर जैसे झलक रही है। लहरों लहरों बात करे तो जैसे मोती बरसे, जैसे कहीं चांदी की पायल गूंजे, जैसे कहीं शीशे के जाम गिरे और छन से टूटे। जैसे कोई छिप के सितारे बजाए, जैसे कोई चांदनी रात में गाए, जैसे कोई होल से पास बुलाए। कैसी मीठी बात थी वो, कैसी मुलाकात थी वो, जब मैंने जाना तो नजरों से कैसे पिघलते दिल और आरज़ू पाती है कैसे मंजिल और कैसे उतरता है चांद ज़मीं पर। कैसे कभी लगता है स्वर्ग अगर है तो बस है यहीं पर। उसने बताया मुझे और समझाया मुझे, हम जो मिले हैं हमें ऐसे ही मिलना था। गुल जो खिले उन्हें ऐसे ही खिलना था। जन्मों के बंधन जन्मों के रिश्ते हैं जब हम